कैसे आप सब मिलते तो खैर से होंगे। तो भाई आज की वीडियो कंस्ट्रक्शन वर्क के बारे में होने जा रही है। ये मेरे वाली साहब का काम है, तो चलते हैं उनकी कंस्ट्रक्शन साइट पर, आपको दिखाता हूँ आगे का सीन। सो गाइस मैं पहुंच चुका हूँ वर्किंग साइट पर। ये 300 गज का प्लॉट है। ये नीचे गोदाम बना हुआ है, तो चलिए आपको ऊपर लेके चलता हूँ। असल में पहली छत जो आप देख रहे हैं, पहली छत भर चुकी। तो अभी दूसरी छत कल मुकम्मल हुई है। इसकी लकड़ी कल मुकम्मल हो गई। ये दूसरी छत लग चुकी है, आप देख सकते हैं। ये देखें छत लग चुकी है। बल्लियाँ देख रहे हैं कैसे पकड़ाई खेलने में मज़ा आएगा। अंदर की जगह पकड़ ही नहीं सकता, बिल्कुल जाल बना हुआ है लकड़ी का। ये देखें, अभी आपको ऊपर भी लेके चलते हैं, नीचे का दिखा देते हैं। ठक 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 कितनी चाहिए यार इसमें दवा हमारा बड़ा। छत नीचे आ जाएगी, बल्ली पकड़ के भागेंगे। चलिए अब आपको ऊपर लेके चलते हैं। ये इन्होंने एक होल छुड़वाया है ताकि रोशनी वगैरह आती रहे, और यहाँ पे बड़ा गेट मैन छूटेगा, ऐसे इनकी गाड़ी सीमेंट वगैरह के अंदर आएगी। तो चलिए ऊपर चलते हैं। ये फर्स्ट फ्लोर है और ये सेकंड फ्लोर की छत है। कल ही छत का काम मुकम्मल हुआ, ये देख सकते हैं आप। और अभी 2 हमने कारीगर छोड़े हैं। असल में जो नीचे से आपको छत पे से रोशनियाँ नज़र आती है ना, वो झिरियाँ थी। वो झिरियाँ बंद करनी लाजमी होती है, क्योंकि जब छत भराई होती है तो उनसे सीमेंट ज़ाया होती है। तो बाकी छत की सफाई मुकम्मल हो चुकी है। बीम वगैरह की सफाई एक मजदूर कर रहा है। अभी इस पे छत पे एक हमारा मिस्त्री पतरा लगा रहा है झिरियाँ बंद करने के लिए। और ये आयल का कैन है, छत पे आयल लगाएंगे। आयल इसलिए लगाते हैं क्योंकि जब छत भराई होती है ना, तो फट्टा सीमेंट से चिपकता नहीं है, खोलने में आसानी होती है। खोलते हैं ना तो फटाफट छत खुल जाती है। अगर ऑयलिंग नहीं करेंगे तो फट्टा, जैसे ये नया माल है, ये आपको पीले पीले नज़र आ रहे हैं नए फटने, तो इन पर ऑयलिंग सही से करेंगे ताकि छत पे चिपके नए फट्टे। बाकी आज इंशाल्लाह ये झिरियाँ वगैरह उसकी बंद हो जाएंगी, सफाई हो जाएगी, छत की ऑयल लग जाएगा। कल से इंशाल्लाह सरिया बंधाई होगा। सरिया की वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल परसों मिलते हैं जिस दिन सरिया बंधाई होगा। मैप ऑफ दिस हाउस, ये आपने नीचे देखा था, ये बेसमेंट है पूरा, यहाँ गोदाम नीचे का। ये एक सीढ़ी यहाँ से जा रही है, एक सीढ़ी यहाँ से, ये कार पार्किंग की जगह, और ये पूरा गोदाम था। और ये सेकंड फ्लोर है, तो ये सीढ़ी आ रही है। ये ड्राइंग रूम 2, ये 2 लाउंज। असल में 2 पार्टीशन होंगे ना, तो ये भी दोनों एक जैसे हैं। तो ये टेरेस है, उसके बाद ये ड्राइंग रूम, ये बेडरूम है, ये लाउंज है, ये लाउंज के साथ ये वॉशरूम है, और एक स्टोर दिया हुआ है। फिर आगे जाके किचन, ये किचन का डग वगैरह, और 2 बेडरूम है, दोनों के साथ अटैच वॉशरूम है। ये वॉशिंग मशीन एरिया, और ये दोनों कबर्ड है, वार्ड यानी कि। ये भी इसी तरह, ये भी दोनों इसी तरह। घर की तरफ लगा The next day. आज सरिया बंधाई हो रहा है, और ये हमारे ठेकेदार हैं सरिया बांधने वाले। तो ये आप देख रहे हैं, सरिये के हमारे ठेकेदार हैं जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट लिया सरिया बांधने का। इनके सारे मजदूर लगे हुए हैं। ये अभी सरिया कट चुका है नीचे, अभी छत पे चढ़ा रहे हैं। आपको छत पे लेके चलते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सारे फट्टों पे ऑयलिंग हो चुकी है, और ये जो ये खाली जगह थी सीढ़ी वाली, इस कमरे की छत लग चुकी है। उस कमरे की छत अभी कंटिन्यू है लगना। बाकी ये बीम वगैरह सारे बन चुके हैं सरिये के। और ये पीछे के 4 कमरे आप देख सकते हैं, इससे भी सरिया बंधाई हो चुका है। अब ये आधी छत तकरीबन बाकी है, आधी बन चुकी है। इंशाल्लाह आज या कल ये सरिया मुकम्मल हो जाएगा। तो फिर जिस दिन सरिया मुकम्मल हो जाएगा उसके अगले दिन भराई होगी। भराई की वीडियो भी कुछ ही देर बाद आप इस वीडियो में देखेंगे। तो भाई इस तरह ये मजदूर काम करते हैं। वाह वाह, लोहे को ऐसे काट रहे हैं जैसे पता नहीं क्या चीज़। काटो काटो काटो।
The next day. As you can see one more time मैं छत पर आया हूँ। हाय, कैसे हैं आप सब। और आज आप देख सकते हैं कि सरिया मुकम्मल बंधाई हो चुका है। इलेक्ट्रिशियन का काम भी शुरू हो चुका है। तकरीबन इलेक्ट्रिशियन का काम हो गया। ये इलेक्ट्रिशियन वाले जो छत पे वायरिंग का काम कर रहे हैं, सॉरी पाइपिंग कर रहे हैं। और देख सकते हैं आप मुकम्मल सरिया बंधाई हो चुका है। और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो कल छत भराई होगी। ये आप देख सकते हैं फुल वो हमारे शीटिंग वाले लगे हुए हैं और ये दो सरिया वाले और एक ये इलेक्ट्रिशियन है। बाकी कल मिलते हैं इंशाल्लाह भराई वाले दिन। पीछे मजदूर सरिया काट रहे हैं, चले उनके साथ सरिया कटवाते हैं, देखने कैसा लगता है। यार वाकई बहुत मेहनत का काम है, मजदूर बहुत मेहनत करते हैं। 15 दिन चलाएं, सिर्फ 15, हालत बुरी हो गई। The next day. सो फाइनली गाइस आज भराई शुरू हो चुकी है छत की। ये आप देख सकते हैं कि भराई चालू हो चुकी है। और ये तो कारीगर लगे हैं जो ट्राली भर भर के लेके जाके माल डाल रहे हैं। और आप देख सकते हैं तकरीबन 2 कमरे की भराई हमारी हो चुकी है। आज जुम्मे का दिन है और सुबह तकरीबन 10:29 हो रहा है। इंशाल्लाह जुम्मे से पहले 1-2 बजे तक ये भराई मुकम्मल हो जाएगी। पीछे का प्लॉट है और यहाँ पर टावर लगा हुआ है जोंग वालों का। आप देख सकते हैं इसी के साथ इन्होंने पीछे मशीन लगाई है। ये आप देख सकते हैं ये मशीन लगी हुई है माल बनाने वाली और ये इसके ज़रिए ऊपर चल रहा है।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? उम्मीद है कि पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें, ताकि नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो अल्लाह हाफिज़।